रेफ्रिजरेटर लेने वाले हो? अगर हाँ तो ये वीडियो देखे बिना कभी मत लेना। सबसे पहली बात, बहुत सारे लोग किचन में रेफ्रिजरेटर की जगह सही छोड़ते नहीं है। फिर क्या होता है, जो रेफ्रिजरेटर पसंद आया उसको खरीद के ले आते हैं और वो बड़ा निकलता है, कभी कभी छोटा निकलता है, जो किचन में फिट होता ही नहीं है। और उसके बाद क्या, वो डाइनिंग में रखा रहता है और किचन की वर्किंग बढ़ जाती है। बस सिंपल ध्यान रखो, किचन डिजाइन के टाइम में ही रेफ्रिजरेटर सेलेक्ट कर लो और जितनी भी विड्थ उसकी है उससे 2 इंच ज्यादा जगह अपने किचन में छोड़ देना। अब इसके बाद कलर में आ जाते हैं। मेरे को समझ नहीं आता इंडियंस को ये फूल पत्ती रंग बिरंगे कलर्स क्यों पसंद है। ये रेफ्रिजरेटर में नहीं लेने चाहिए। क्यों? क्योंकि ये आज के टाइम के मॉड्यूलर किचन के साथ बिल्कुल नहीं जाते। इसीलिए ये फूल पत्ती रंग बिरंगे वाले फ्रिज बाहर फेंको और अपने किचन कैबिनेट के कलर के साथ अपने रेफ्रिजरेटर के कलर को मैच